नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे। और मैं आज एक नई वीडियो के साथ आई हूँ जिसमें मैं आपके साथ मुल्तानी का कुका कफ सिरप का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। अभी कुछ टाइम पहले मैंने सितोपलादी चूर्ण का भी रिव्यू शेयर किया था जो खांसी के लिए काफी लाभदायक है। काफी लोगों को कफ में और खांसी में उससे आराम हुआ है। उसका भी लिंक मैं आप लोगों से शेयर कर दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर सकते हैं। काफी लोगों से आराम हुआ, मुझे बहुत लोगों ने धन्यवाद बोला। तो उसी के बेस पर मैं आज एक और नया प्रोडक्ट लाई हूँ, तो आप इसका देख सकते हैं। सो अगर आप भी कफ खांसी से परेशान है, कफ से परेशान है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं बता देती हूँ इस प्रोडक्ट के बारे में। तो ये है मुल्तानी का कुका कफ सिरप, जो कि तुलसी कफ रेमेडी है और खांसी से तुरंत आराम मिलता है। निंद्रा रहित बताया गया है इसको, 100% नेचुरल बताया गया है। और ये इसमें सबसे अच्छी बात ये बताया गया कि सभी प्रकार की खांसी के लिए उत्तम है। तो आपको अगर कफ वाली खांसी है या सूखी खांसी है, हर तरह की खांसी के लिए परफेक्ट है। सो गाइस, कुछ इस तरह की बॉटल में आता है। 100 ml इसकी क्वांटिटी है। और मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, इसकी आपको पिक्चर देख के समझ में आ रहा होगा। इसमें मिंट का यूज भी किया गया है। और गाइस, इसमें जो है यूज किया गया है, चीजें बता देती हूँ मैं आपको। तो इसमें सबसे यूज किया गया तुलसी, जो कि तुलसी हम सब लोग जानते हैं कि शरीर की जो है इम्यूनिटी को बढ़ाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। सेकेंड, इसमें यूज किया गया है गाइस वासा। यह कफ को पतला करके बाहर निकालता है। जैसे कि कुछ लोगों को कफ फील होता है खांसी करते हुए कि कफ जो है जमा हुआ है, तो खांसी तो आती है पर निकल नहीं पाता है, तो ये उसके लिए बहुत ही उत्तम है। तो ये आपके कफ को पतला करके निकालने का काम करता है। नेक्स्ट, इसमें यूज किया गया है कुलंजन, जो कि सांस लेने में दिक्कत को दूर करता है। तो गाइस, कई बार क्या होता है, खास खास के कई बार सांस लेने में भी दिक्कत हो जाती है, तो ये उसको दिक्कत को दूर करता है। नेक्स्ट बोलूंगी यष्टि मधु। सो गाइस, गले की कोई भी प्रॉब्लम है, गले में खराश है, कुछ भी होता है, तो ये गले की रोगों को दूर करता है, उसके लिए बहुत ही लाभदायक है ये। एक नेक्स्ट इसमें यूज किया गया पिपली। तो यह कफ को उत्पन्न करने से रोकता है। सो गाइस, इसमें जो पिपली है ये कफ को बनना ही नहीं देता है, उसको उत्पन्न होने से रोकता है। सो गाइस, ये एक आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी वाली मेडिसिन है जो कि 3 ईयर की शेल्फ लाइफ के साथ हमको मिल जाती है। 80 रुपीज इसका प्राइस है, वैसे इसका एमआरपी 90 रुपीज है। और इसमें शुगर का भी यूज किया गया है। मेनली ये तुलसी कफ सिरप के नाम से है, तुलसी कफ रेमेडी है। और तुलसी, जैसे कि आपको पता है, एनरिच होता है एंटीऑक्सीडेंट के साथ, जो स्ट्रेंथ करता है, इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है। अब गाइस, मैं बता देती हूँ थोड़ा सा इसको लेना किस तरह से है। सो गाइस, इसको लेने का भी एक तरीका है। और इसमें एक चीज और मेंशन किया गया कंप्लीटली गाइस, ये आपको दिख रहा होगा, मैं कोशिश करती हूँ दिखाने की। देखो, यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया है कि ट्रस्टेड रेमेडी फॉर ऑल टाइप ऑफ कफ, क्विक रिलीफ फ्रॉम ड्राई एंड प्रोडक्टिव कफ, कोल्ड सोर थ्रोट, ब्लॉक्ड नोज के लिए भी इफेक्टिव है। और क्लियरली मेंशन किया गया है गाइस, ये नॉन एल्कोहलिक है। वैसे थोड़ा सा शायद क्लियरिटी में कमी आ रही है। ये नॉन एल्कोहलिक है, कंप्लीटली सेफ इसमें बताया गया है। अब बता देती हूँ गाइस, इसको यूज करने का तरीका कैसे है। सो गाइस, इसमें अप टू 6 ईयर अगर आपका बच्चा है तो आप उसको 2.5 ml दे सकते हैं। और गाइस, अगर 6 to 12 ईयर का है कोई, तो आप 1 टेबल स्पून मीन्स 5 ml क्वांटिटीज की दे सकते हैं। अबव 12 ईयर 2 टेबल स्पून दे सकते हैं, मीन्स 10 ml 3 टाइम्स अ डे। सो गाइज, या फिर कंसल्ट कर सकते हैं किसी डॉक्टर से अगर आप चाहते हैं। तो बस एक चीज का ध्यान रखिए कि जब भी आप इसको यूज किए हमेशा शेक करें। और गाइज, एक चीज और बोलना चाहती हूँ, हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आप कोई भी सिरप आयुर्वेदिक लेते हैं तो हमेशा यूज करने से पहले उसको प्रॉपरली हिलाएं और गर्म पानी के साथ। तो उसको अगर अच्छे रिजल्ट आपको चाहिए, क्विक रिलीफ चाहिए, तो कोशिश करें हाफ कप गर्म पानी ले, उसमें इसको डालें, उसके बाद उसका सेवन करें। अगर आपको क्विक रिजल्ट इसमें दिखाई देंगे। सो गाइज, ये था मेरा रिव्यू इस प्रोडक्ट के बारे में। सो काफी अच्छे रिजल्ट्स मुझे देखने को मिले हैं, बहुत लोगों को इससे भी आराम हुआ है। तो होप सो मेरे दोस्तों, अगर किसी को भी तकलीफ हो, तो वो चाहता हो आयुर्वेदिक का कुछ देखना, ट्राई करना, तो आप गाइस कर सकते हैं। कंप्लीटली सेफ बताया हुआ है इसके बारे में, और ये आयुर्वेदिक ही है। सो वीडियो जरा सा भी यूजफुल लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।